दोस्तों, मुन्ना और उसकी माँ घास के हरे मैदान में घास चर रहे थे। तभी वहाँ पर रेड बुल आ जाता है, जिसे देखकर मुन्ना और उसकी माँ डर जाते हैं। रेड बुल उनकी ओर बढ़ता है और मुन्ने की माँ रेड बुल से भिड़ जाती है। रेड बुल ज्यादा ताकतवर होने के कारण मुन्ने की माँ को जान से मार देता है। यह सब देखकर मुन्ना रोने लगता है और एक आदमी के घर चला जाता है। आदमी मुन्ने को अपने पास रख लेता है और खूब सारा चारा खिलाता है। कुछ दिनों बाद मुन्ना बहुत बड़ा हो जाता है और ताकतवर भी, और अपने माँ की मौत का बदला लेने रेड बुल से जाता है और फाइट शुरू हो जाती है। मुन्ना रेड बुल को उठाकर जमीन पर गिरा देता है, जिससे रेड बुल वहीं पर रोते रोते मर जाता है। यह क्या आपने इस बेटे के लिए एक लाइक नहीं